start. Welcome to our new videos. There is a Mahima in front of us. Let's speak कि ये क्या पूरी प्रॉब्लम लेके आई थी और आज क्या है। महिमा कैसे हैं आप? ठीक है। अभी क्या प्रॉब्लम लेके आए थे आप हमारे पास? हेडेक हो रही थी और नेक पेन थी और ये चीज़ें हो रही थी। ठीक है। और किसी भी तरीके की आपको आपने हमें बताया वीकनेसेस फील होती थी कि अप टू द मार्क वर्क नहीं कर पाते थे, भूख लगती थी। ठीक है। अब आज आपकी क्या पोजीशन है? अच्छी है, एकदम मस्त है, ऑल सेट। ठीक है। अब आप काम करते तो कोई दिक्कत तो नहीं आती? ठीक है। और किसी चीज़ की कोई कंप्लेंट? ठीक है। अब आप जब भी आप बेंडिंग मूवमेंट करते हो या फ़ोन चलाते हो या स्टडी पर्पसेस के लिए नेक बेंड होती है तो कोई इशू नहीं है? ठीक है। अब आपका इनके बारे में क्या विचार है? जब मैं आपके पास आई थी तो उसकी 10-15 दिन में इतना में दर्द रहता था, लेकिन अब आने के बाद अच्छा फील कर रही है। तो बैठ भी रही है, खा पी भी रही है, उसके आने से थोड़ी एक्टिव भी हो रही है। एक्चुअली गुड। जो जो वो ढीली ढाली वो नहीं, अब वो बिल्कुल ठीक है। अब वो अच्छा काम करने को भी अच्छा रहती है कि हाँ मैं करना चाहती हूँ, ये चीज़ें हैं। ये हम अपनी वीडियो में बताना चाहते हैं कि ऐसा कोई भी पर्पस हो या नेक रिलेटेड इशू हो, जैसे शी इज अ स्टूडेंट और एक्सेस बेंडिंग हो जाती है, इवन शी वाज हैविंग अ फॉरवर्ड हेड पोस्चर, वी करेक्टेड दैट विद द कायरो एंड विद द फिजियोथेरेपी अलोंग विद सम काइंड ऑफ सप्लीमेंटेशन जिसने इसकी वीकनेसेस को कवर अप किया है, प्लस इसके पोस्चर को, इसके लाइफस्टाइल को बेटर किया है। ये चीज़ें हम वीडियो के द्वारा बताते हैं कि इट्स नॉट अबाउट कि हर गर्दन में दर्द जो होती है वो सर्वाइकल नहीं होती। जैसे हमेशा हमारे पास पेशेंट्स आते हैं सर सर्वाइकल हो गई है, उनको डॉक्टर ने यही बोला। एग्जैक्टली। सर्वाइकल इज नथिंग बट जस्ट अ मेडिकल टर्म ऑफ अ नेक। अगर मेडिकल भाषा में हम गर्दन को सर्वाइकल रीजन बोल देते हैं तो वो नेक में जनरल मस्कुलर पेन भी लोग ये कह देते हैं कि सर्वाइकल है। सर्वाइकल मीन्स कि हड्डियों में कुछ ऐसी चीज़ हो गई है, ठीक है, या डीजेनरेटिव चेंजेस हो गया है जिन्होंने हड्डियाँ कई बार भुरना कह देंगे ने पंजाबी च, वो चीज़ें हो गई। बट 16 साल की उम्र में वो चीज़ें होना इतना कॉमन नहीं है अभी तक तो इसलिए ये चीज़ों का एजुकेट करना बहुत ज़रूरी हो जाता है वीडियो के द्वारा कि कौन सी चीज़ कैसे डायग्नोज हो, वो बहुत ज़रूरी होता है क्योंकि आप जो डायग्नोज करते हो उसी के ऊपर आपका ट्रीटमेंट ट्राई करता है। अगर डायग्नोज में कुछ अटरम पटरम गड़बड़ हो जाती है तो दैट मीन्स कहीं ना कहीं कुछ गड़बड़ चल रही है, इसलिए फिर वो पेशेंट अच्छे से ठीक नहीं हो पाता। अक्सर पेशेंट ठीक तो हूँ बट स्टिल कुछ है, तो वो चीज़ें हमेशा रह जाती हैं। इसका मतलब कुछ ना कुछ अभी भी गड़बड़ है। बट इस केस में शी फेल्ट वेरी गुड। कुछ कहना चाहेंगे आप? अच्छा, यहाँ का एनवायरनमेंट कैसा लगा? अच्छा है, सब अच्छे हैं? ठीक है। एंड थैंक यू टू आवर व्यूअर्स एंड द कस्टमर्स। हम यही चाहते हैं कि आप हमारे साथ ट्यून रहें, सब्सक्राइब करें, शेयर करें, लाइक करें, कमेंट ज़रूर करना कि कोई भी ऐसी इश्यूज़ किसी भी स्टेट में या किसी भी नेशन में अगर कोई ऐसे इशू चल रहे हैं जो वो अनडायग्नोस्ड है, अगर हमसे बात करना चाहते हैं तो इस वीडियो के नीचे नंबर लिखा जाएगा, आप उस पर बात कर सकते हैं हमसे डायरेक्टली। ऑनलाइन कंसल्टेशंस भी ऑन हो गए हैं बिकॉज ऑफ द लॉकडाउन इशू। आप ऑनलाइन आराम से हमसे बात कर सकते हैं, सेशंस ले सकते हैं। उसके लिए मैं डिटेल में डिस्क्रिप्शन में सब बता दूंगा। थैंक यू एंड कीप वॉचिंग अस।